हेलो एवरीवन, आज हमारे पास पराठों का रेडिएटर कंप्लीट एल्यूमिनियम में असेंबल होने के लिए आया है। सबसे पहले हम एल्यूमिनियम का कोर लेकर आए और उसे टैंक्स के लिए रेडी करने का प्रोसेस स्टार्ट किया, लेकिन हमारे कस्टमर की डिमांड थी डुअल कोर की, तो हमने अपने कस्टमर की डिमांड को पूरा किया डुअल कोर से। हमारे डुअल कोर के रेडी होते ही हमने टैंक्स को कोर के साथ फिक्स किया। टैंक के फिक्सिंग का प्रोसेस फिनिश होते ही हमने प्रेशर टेस्ट किया। प्रेशर टेस्ट हमारा सक्सेसफुल हुआ। प्रेशर टेस्ट के बाद हमने पेंट किया और इसी के साथ ही हमारा रेडिएटर रेडी हो गया। अगर आप भी हमसे रेडिएटर के रिलेटेड कोई भी सर्विस करवाना चाहते हैं तो आप हमसे इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करें।